chances question. Yes. So the thing what are the chances we would know anything about this? Sorry? What are the chances we know anything about this summer tsunami? What are the chances? No, the thing is that I'll say the question and you can decide whether you'd like to answer or not. So the thing is, Mr. Bachchan has been summoned by the Federal Court of Los Angeles as completely sealed up, but I will repeat the question. Go on. Yeah. So he has been instigating the Sikhs in 1984. So now there is a law put up. So he has only 21 days to respond to this. So what is it that you would have to say? I swear I've not understood your question. I will repeat. Just repeat it. What is the case, or what is the case that he's been summoned in? He has been summoned as he has been. Well, no, I know the exact, case. You tell me the exact law that is instigated someone. He has instigated against the Sikhs in 1984, and that law has come back up. He has 21 days to get back. So I want to know what you all have to say with regards to this. Nothing at all. This is just a summon from a court. There are a lot of things that happen. There are a lot of summons. Nothing has been proven, and we all actually are as ill-informed as most of the people are. So till the full information comes out and what's happening, nobody can really answer. Okay, I have another question for the women as well. So the Hindu Mahasabha of Haryana has decided to ban. Yes, but it's a question about India. Let her ask. Yes, but it's about India. The Hindu Mahasabha of Haryana has decided to ban skirts and jeans for women because they feel that wearing these dresses only adds to crimes and the rape rate. So I want to know what you all have to say about this. I personally completely stand by skirts and jeans for men and women. So I don't know anything else about whatever you're talking about. I personally, Farah, Deepika, all of us think men should wear a lot of skirts also if they feel like. And women are okay with it. I've actually made men wear corsets in my film, if you've seen the film. Yes, but it's not about your it's about the Haryana government. Darling, we don't know anything about the Haryana government. We know about Mumbai. We know about acting programs, so ask us about that, darling. Okay, thank you so much. If you're going to ask me about Haryana government, we meet in Haryana day after tomorrow, we'll talk, yeah? हमने अब्राम को देखा है इस फिल्म में बहुत सालों पहले आर्यन को देखा था लेकिन हम इसको सुहाना को इस फिल्म में आप केमियो करते हुए नहीं देख रहे हम देखेंगे इस फ्यूचर में This is all about skirts and jeans. I'm keeping that up. No, I aista. Just ki baari aati hai. We are going alphabetically. Aare, Abraham, Sohara, koi der mein. According to you, bring her out. I want to say, I introduced Deepika Padukone to the Hindi film industry. And now I've introduced Abraham. And so, my problem is the one that we've introduced wants to act with Abraham instead of Okay, Peter. Sorry. And he's agreed. Abraham is agreed, Abraham. He's agreed. Abraham is agreed. Hi, Bhavna Desai from Zee News. Shahrukh, हम अक्सर film promotions देखते हैं film release से पहले, पर आपकी film के promotions film के बाद भी जारी हैं. ये song film release से पहले क्यों नहीं दिखाया गया? अभी क्यों add हो रहा है? हमने shoot ही नहीं किया था. तो आप थोड़ी देर बाद जब आपको लगेगा happy new year. जब लगता है थोड़ा कुछ shoot करते हैं हम करते रहते हैं. हमने कहा था शुरू में कि इस film को हम छोड़ना नहीं चाहते. जब जब मौका मिलता है हमारे पास एक घंटा और है फिल्म का जो हम शायद अगर आप लोग हमें बहुत परेशान करोगे तो वो भी डाल देंगे तो क्या दिवाली पे रिलीज होती है हैप्पी न्यू ईयर तक इतने थोड़े थोड़े टाइम बाद न्यू ईयर पे हम 4 आवर वर्जन रिलीज कर रहे हैं और वो भी 2014 नहीं 2015 के न्यू ईयर तक आज ही अखबार में छपा था कि सरोज जी काफी नाराज है आपसे आप क्या कहना चाहेंगी और आई थिंक आई लव सरोजी आई हैव ओनली लर्नड फ्रॉम हर शी इज एन आइकॉनिक फिगर और हम सिर्फ उसी लोगों को इट वाज नॉट हर इन द मूवी और अगर वो थी उनको लगता है वो है दैट बिकॉज वी लव हर फ्रॉम द बॉटम ऑफ आवर हार्ट शाहरुख ने अपना वादा निभाते हुए आपका नाम पहले रखा इस फिल्म में कैसा महसूस होता है सीइंग योर नेम फर्स्ट अजीब लगता है एक्चुअली क्योंकि ऐसे कभी पहले हुआ नहीं है फर्स्ट चेन्नई एक्सप्रेस में हुआ था और अब इसमें हो रहा है अजीब भी लगता है और रियली अच्छा भी लगता है दैट इट्स नॉट जस्ट अ वन टाइम कमिटमेंट इट्स समथिंग दैट ही हैज
decided to do for all his films and the fact that he stuck by it. But more importantly, I think, like he says, like I believe, it's not about gender, it's not about male or female. And I think the simplest way to do it would be to go alphabetically. I think that would be the simplest way to do it. Having said that, I think it was extremely gracious of him. आज के इंडस्ट्री में जो लोग क्रेडिट के लिए झगड़ा करते हैं कि किसका नाम पहले आएगा किसका नाम बाद में आएगा, आई थिंक द मोस्ट द बेस्ट थिंग ही कुड डू फॉर वुमेन एम्पावरमेंट वाज टू डू व्हाट ही डिड, सो आई थिंक एंड फॉर दैट बोथ द वुमेन आर गोइंग टू किस यू. ओके, आई विल जस्ट ऑन जस्ट टू लेट यू नो मैं अपना नाम अगली फिल्म के लिए दे रहा हूं. हां, ए मैं अपना नाम दे रहा हूं. That's for not because it's alphabetical. Generally, because he's the only man I know who respects women so much, and I mean it from the bottom of my heart. Shahrukh, two questions. तुम्हारे लिए दो क्वेश्चन हैं. Number one is. मेरे लिए दो क्वेश्चन हैं. क्या बात है? देखा कि हम नहीं आए, तुमने हमें वहां पे नहीं थे ये देखा तो हम नहीं थे ना मेरे दोस्त बेटा. मैंने पहले भी बोला था अरुण कि अगर हमें वक्त मिलेगा, कोई इसके अंदर पर्सनल प्रॉब्लम नहीं है ना सलमान की ना मेरी, मैंने कहा था अगर हमें वक्त मिलेगा जरूर आएंगे, लेकिन वक्त ही नहीं मिला है. तो जब ये पिक्चर 100 डेज करेगी अगर वक्त मिलेगा तब चले जाएंगे. सलमान भाई ने आपको बुलाया, फारा को बुलाया, दीपिका को बुलाया, सबको बुलाया, बहुत खुशी है इस बात की. लेकिन शुरू में ही मैंने कहा था कि अगर हम नहीं जा सके तो वक्त का तकाजा है, जब टाइम मिलेगा थोड़ा मुंबई में भी शूटिंग होती है ना उसकी बंदेल में होती है, जिस दिन वक्त मिलेगा तेरे को साथ में लेके जाएंगे, रास्ते में प्रैक्टिस करवाएंगे, समोसे भी खिलाएंगे. हेलो, अब तो हमारी पिक्चर इतनी हिट होगी तो जहाँ कहेगा वहाँ चलेंगे. हेलो जी, गरिमा. हाय गरिमा. हाय, थैंक यू.
पिक्चर सुपर डुपर हिट हो रही है, हम सबको पसंद आई है, लेकिन क्रिटिक फिर भी बुराई लिखते हैं, उसके लिए आप क्या अभिषेक ने मुझे कहा है कि हर एक चीज पे एक काला टीका होता है नजर उतारने के लिए। उनके अपना पॉइंट ऑफ व्यू है और वो जिस नजरिए से फिल्म को देखते हैं उनका देखना बिल्कुल सही है, उनके रिस्पेक्ट करते हैं उनकी व्यू पॉइंट को, हम मैं सबसे बात करता हूँ, हम उनके व्यू पॉइंट को मानते हैं, लेकिन ये फिल्म जो है अच्छा उनकी बस सीरियस पेशेंस है जो लोग भी क्रिटिसाइज करते हैं, तो उनकी जो व्यू पॉइंट है उसको मानते हैं, उनका व्यू पॉइंट हमारा पॉइंट ऑफ व्यू अलग है और अगर उससे उनका गेन नहीं होता तो अगली बार बहुत मेहनत करेंगे और कोशिश करेंगे। लोग हमारी कोशिश सबकुछ यही रहती है जो कोशिश यही रहती है कि जितने लोग हैं उस फिल्म को देखें, तो अगर 2, 4, 18, 20 रह भी जाए तो हम कोशिश करेंगे अगली फिल्म में उनको भी कोशिश, बिकॉज एंटरटेनमेंट शुड बी फाइव। I mean, it's not a question of that. It's you know, Sarfaraz, बोलो seriously बात करो। बोलो। See, हर फिल्म, मुझे भी कई लोग बोलते हैं, आप कॉमेडी फिल्म क्यों कर रहे हैं, सीरियस फिल्म, you should be versatile enough to everything. An audience should be versatile enough to come enjoy everything at the level of the film. हम किसी चीज को मतलब हम चौक और चीज को कंपेयर नहीं करना चाहिए, गोल्ड और आयरन को कंपेयर नहीं करना चाहिए। You should just come and enjoy everything at its own level. मैं अपने बच्चों को ये सिखाता हूँ, जो चीज़ जहाँ पर है उसका मजा उसके हिसाब से लो, उसको कंपेयर करें कि यार ये सर्कस सर्कसोलियन नहीं है, ये जो है ओलंपिक का जिमनास्टिक नहीं है, यू जस्ट नीड टू कम एंड एंजॉय एट दैट लेवल। सो एवरीवन ट्राइज, स्पेशली ऑल ऑफ अस एंटरटेनर्स हैं, हम कोशिश करते हैं जितना सब लोगों को पसंद आए, जिनको नहीं पसंद आए मैं सिर्फ यही वायदा कर सकता हूँ अगली बार ऐसी बनाएंगे जो उनको पसंद आए, तो देख हो सकता है बहुत सारों को पसंद आए। So we'll keep trying and make sure that everybody is entertained at some point or the other. Whether they matter or not, actually, it'll be too pompous of us to turn around and say, "Wo matter nahi karte." Sab matter karte. Everybody, from the first person in India to the last person in India and everywhere in the world, matters to a filmmaker. It does matter. They are important, and we feel bad if we don't reach everyone. If we have missed out on some, sorry, but we'll try and reach everyone. We can't be pompous enough to turn around and say, "This critic doesn't matter. That person is everyone matters."10 साल बाद वो बोल रहे हैं कि वो कल्ट फिल्म्स हैं, सो आई एम यूज्ड टू इट। आज मैं गेटी गैलेक्सी गई एंड मुझे समोसे वाले ने बोला कि मैडम सालों के बाद दोनों थिएटर फुल है, थैंक यू एंड ही डिड दिस टू मी एंड फॉर मी दैट रेटिंग इज मच मोर देन एनीथिंग। आई वुड आल्सो लाइक टू आस्क यू अपार्ट फ्रॉम द समोसे वाला हु हैज गिवन यू द बेस्ट कॉम्प्लीमेंट सो फार। ओह समोसा आल्सो बेस्ट समोसा से गिव मी फॉर फ्री, बट आई थिंक मेरे बच्चों ने कहा कि दिस इज देयर मोस्ट फेवरेट मूवी and I think kids across the country and in many countries are loving this movie, families are loving। मुझे रात के 3 बजे क्योंकि पिक्चर थोड़ी लंबी है इसलिए लेट शो बहुत लेट शुरू खत्म होता है, तो मुझे रात को 2 और 3 बजे फोन आते हैं कि आई टुक माई ग्रैंड पेरेंट्स टू सी द मूवी एंड आई टुक माई किड्स टू सी द मूवी एंड दे आर एब्सोल्युटली लविंग इट। आई थिंक शाहरुख के बेटे ने मुझे कहा कि दिस इज द कूलेस्ट फिल्म आई सीन और मुझे मेरी मेट्स ने कहा कि दीदी मस्त पिक्चर है, सो आई थिंक एंड हिज वाइफ सेड दैट आई एम हैट्स ऑफ एंड दीपिका मदर कॉल मी टुडे एंड शी मेड मी वेरी सेंटिमेंटल, सो फॉर मी ऑल दीज मैटर मच मच मोर। आई आल्सो वांट टू आस्क यू हैज अक्षय कुमार एनी ऑफ द अदर पीपल इन द फिल्म इंडस्ट्री सलमान हैव दे सीन द मूवी हैव यू हर्ड एनी सलमान्स डैड सॉ द मूवी एंड ही कॉल्ड मी एंड ही सेड ही लव्ड इट and all the new younger generation has actually called me and said they liked it very much very much. I don't not know no I don't know whether he's seen it. मैं आपसे पूछना चाहूंगी 1 मिनट मैम, इतने साल की करियर में आपकी सबसे फेवरेट फिल्म कौन सी फिल्म है रोमांस फिल्म में? मेरी आपने decide between Om Shanti Om
चेन्नई एक्सप्रेस आई थिंक ओम शांति ओम स्पेशल नॉट बिकॉज आई एम इन इट बट जस्ट समथिंग वेरी वेरी स्पेशल अबाउट बिकॉज वी आर ऑल इन इट विल हैव द लास्ट टू क्वेश्चंस मुझे एक्चुअली अगर मैं पूछूं आई एम वेरी पार्शियल टू कभी हाँ कभी ना या सेम आई थिंक नॉट ओनली बिकॉज आई थिंक इज़ वन ऑफ माय मोस्ट इफ आई हैव टू चूज फाइव टॉप मूवीज ऑफ माय नॉट ओनली शाहरुख बट माय इन द वर्ल्ड आई थिंक कभी हाँ कभी ना एंड ऑल्सो बिकॉज आई मेट हिम ऑन द सेट्स ऑफ कभी हाँ कभी ना एंड वी हैड अ फ्रेंडशिप दैट वॉज 23 ईयर्स अगो या सो वी आर सेलिब्रेटिंग आवर 23rd एनिवर्सरी अरे तू भी जाना वहाँ जी क्या लिखी मैं नहीं मिले शाहरुख एक सवाल आपसे पूछना चाहूंगा कि जब से हैप्पी न्यू ईयर का प्रमोशन चल रहा है उसके साथ साथ एक दिलचस्प चीज देखने को मिली है जो पहले भी हुई थी जब रब ने बना दी जोड़ी रिलीज हुई थी और गजनी रिलीज हो रही थी जब जब हैप्पी न्यू ईयर का कोई इवेंट था उसके ठीक से वक्त आमिर का भी एक इवेंट आता था यहाँ तक कि दिवाली के दिन आमिर ने भी अपना ट्रेलर टीजर लॉन्च किया था लेकिन आपकी फिल्म रिलीज थी इसे आप कैसे देखा आई थिंक पहले तो ऐसा हम कोई प्लान नहीं करते हैं आई थिंक ना आमिर करते हैं ना मैं करता हूँ सब लोग अपना बेस्ट दिन सोच के जब हम रेडी होते हैं उस दिन करते हैं जैसे हमारा ये वीडियो आज ही रेडी हुआ है और बाई चांस अगर आमिर कुछ चांस कर रहे हैं तो हमने एक्चुअली वी शुड आस्क ईच अदर मे बी बेटर फॉर ऑल ऑफ यू ऑल्सो you will get both the functions properly and I said this before I'll say it again whenever there is a big film an important film ya aisa lagta hai ki audience ko ek picture bahut pasand aayegi har koi actor director producer chahta hai ki apna film uske sath jaye to singham to ki baat hai ki humne ajay ko request kiya they were kind enough gracious enough humne apna film unke sath lagaya hamari film hamari ye piche ka trailer I think trailer bahut khoobsurat hai bahut achhi film hai raj aur amit we all want to see very intriguing aur agar ek dusre ko symbiotically aisa chalta rahega to bahut acha hai I think it's nice. Actually, we met the other day, and he said very sweetly also what he said to you. I think on a public platform, कि अगर हम और genuinely let me just say शाहरुख खान की फिल्म है, Happy New Year है, हम सब की फिल्म है पहले और मगर बड़ी फिल्म है, important फिल्म है, दिवाली के अवसर पे आ रही है, खूबसूरत है, लोगों को पसंद आएगी, उम्मीद यही होती है। उसके साथ किसी फिल्म का ट्रेलर आना, एक तो हमारी शोभा बढ़ाता है और आई थिंक एक रीच बढ़ाता है नेक्स्ट फिल्म किसी की आएगी उनकी फिल्म आएगी कोई ना कोई उनके साथ ट्रेलर लगाएगा So I think it's an absolutely all right thing, good thing to do. It's good business sense, and in spite of what others may think, we like it. That we all doing it together, and you know, we should have films being released together, trailers released together. Or itni sari filmen aati hain, vakti nahi milta trailer aane ka. So we are very happy that we have an important film like PK releasing their trailer with an important film like Happy New Year. I'm really happy, and I hope it does extremely well for PK. If we can participate in any part of their success. We'll only be very, very gracious. Be happy. Thank you. Sir, this is your last question. Nandi from Glasgow. I want. More than a team effort, it came across the family as a close-knit family. Now that the film is coming to an end, now that the promotions are coming to an end, how much do we miss each other? I think it's evident. I have cried on four press conferences, but today I'm very happy, so I'm not going to cry. I think Deepika has cried, and Sonu Sood has gone in the bathroom and cried separately. I know for a fact because I followed him to the gents' bathroom. You didn't go to the bathroom, darling. I would have followed you. But it's true that, like Baman said, we have a real family at home. We have a family at home, and now we have a Happy New Year family. And whenever all of us will meet, it will be a family reunion. So, do we see the same family coming together once again for another film, maybe another Farah Khan? Week one, to khatam hone de. I'm so sorry. We'll be done with the questions. Okay. Last three questions, then we're done. Then, okay. मैं यार गाने की बात करूं मैं बेचारा गणेश यहाँ पे नहीं है एक्चुअली डार्लिंग मैंने ये गाना बिल्कुल भी डायरेक्ट नहीं किया मैंने इस गाने को एंड क्रेडिट में यूज किया आई थिंक गणेश इज डन अ ब्रिलियंट जॉब
लेकिन ये लिखा है कुमार ने और विशाल शेखर ने साथ में मिलके, तो जैसे वर्ड्स होंगे वैसे ही वो डांस करेंगे ना, लिरिक्स को फॉलो करना चाहिए, तो लिरिक्स लिखा है कि तो हम सोचते हैं कि बड़ा अच्छा टेक्निकल डांसिंग होना चाहिए, बट ये जो चार किरदारों का हमने नाम यूज किया है, नॉट नेसेसरीली दे लुक टेक्निकली द बेस्ट, बट दीज आर द फोर पीपल आइकॉनिक डांसर्स, चाहे अमित जी हैं, चाहे गोविंदा हैं, चाहे जीतू साहब हैं, चाहे धर्म जी हैं, यू लुक एट देम एंड यू स्टार्ट लाफिंग एंड डांसिंग, और हमारे पिक्चर का उनका एक स्टाइल है, और हमारे पिक्चर का पूरा तत्व यही था हैप्पी न्यू ईयर का कि डांस आए ना आए इतनी खुशी से करो कि दिल में डांस करना दिल चाहे, तो ये चार आई थिंक iconic है over the period of time of the last 40-50 years, जिनका हम धर्म जी को जब हम स्टेप करते हुए देखते हैं दिल करता है हम डांस करें, गोविंदा जी ऑफकोर्स, अमित जी एंड इवन जीतू साहब बहुत दिल से डांस करते थे, सो इट्स अ ट्रिब्यूट इफ यू आस्क अस फाइनली, या इट्स अ ट्रिब्यूट इन द मोस्ट फन हैप्पी रिस्पेक्टेबल वे दैट वी कैन डू। सोनू जी न्यू ईयर्स नाइट पे सारे होटल्स में सोनू जी का पर्सनल शो होगा, अभी के अभी टिकट बुक कर लो, हैप्पी न्यू ईयर नाइट, फ्री सूट लोग हैं, थैंक यू सो मच, और बमन का भी। एक्सक्यूज मी सर, सर आई एम सरन सिंह फ्रॉम बॉलीवुड ना सर, फर्स्ट ऑफ ऑल कंग्रेचुलेशंस टू द टीम, आपने कहा था एक इवेंट में you want to make a Bollywood big film, aapke dream hai ki aap hamesha ek bahut badi film banana chahte hain, now with this business of Happy New Year are you relieved and can we expect that you are more encouraged to you know produce and make a bigger film from Happy New Year? मैं अपनी तरफ से नहीं बोलूंगा, मैं रेड चिलीज के बिहार पे बोलूंगा, जिनके जो काम करना करने वाले काम तो सारा करते हैं वो पीछे बैठे हो, हमारा एक्सपर्टीज ये है कि हम फिल्म को वो विजुअल दें जो डायरेक्टर सोचते हैं, और इंशाल्लाह कोशिश करते हैं कि उससे बड़ा जो भी डायरेक्टर हो जो भी एक्टर हो, हमारी कोशिश कंपनी में हमेशा ये रहती है, और ये मेरी वजह से नहीं है, हमारी टीम की वजह से है, अगर जब भी हम फिल्म बनाते हैं रेड चिलीज की कोशिश यही रहती है कि फिल्म डायरेक्टर के विजन से बड़ी हो, उससे ज़्यादा खूबसूरत हो, इतनी हो जितने सितारे चांद आसमान में, मैं तब तक ऐसी बड़ी फिल्म नहीं बनाता हूँ। अमर प्रेम अमर प्रेम शाहरुख जी सर आप बहुत ही समझदार और बिजनेस मैन स्टार है, ये किसी ये तुमको किसी ने गलत फहमी दी है साबित कर दिया, बेशक जस्ट टू सेक्सी फॉर माय बॉडी, बेशक 10% लोगों ने फिल्म को कुछ भी लिखा लेकिन फिल्म ने 3 दिन में बता दिया कि वो क्या है, कितने लोगों को पसंद आया। दूसरे आप इतने समझदार हैं कि दीपिका का पहले नाम देके उसको सीनियर बना दिया अपने से ज्यादा सीनियर बना दिया पहले नाम दे। नहीं यार ऐसा नहीं है, प्लीज ऐसा मत बोलो, मैंने तो सिर्फ जैसे पहले भी बोला हाइट के हिसाब से रखा है सर, जो मुझसे लंबे हैं उनका नाम पहले आया, बट जेन्युइनली मैंने बहुत प्यार से किया है दीपिका से, बहुत प्यार है, बहुत इज्जत है, मतलब सिर्फ जोक सपाट हम जो भी सामने आके आप लोगों के कहते हैं बहुत इज्जत है, हमारी हीरोइन है and not only just as a heroine, as a lady, बहुत respect के साथ हमने किया है, and I'm very proud that two of the most important part of this film Happy New Year, a lady, we have a director and the leading actress, so and the producer, so it's really amazing, बस ऐसी ही लड़कियां चारों तरफ मेरे मंडराती रहे, उनका नाम आगे आता रहे तो आता रहे, जैसे मुझे English में बोल English में, let the girls keep on being mandroing around, see I get the kisses. So that's the biggest payment for any name and all. I think with all respect, as a matter of fact, I personally believe the best actress award should be given the last, not just the best actor.
इनफैक्ट शाहरुख खान सीन में हम एक्टर्स को भी आगे पुश करते हैं कि भैया तुम आगे जाओ मैं पीछे खड़ा रहता हूं थ्रू आउट फ्रॉम डे वन. लड़की कब से बन गई लड़की होने की स्टिल एज एन एक्टर दैट्स व्हाट आई सेड. थैंक यू सो मच लेडीज एंड जेंटलमैन अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज प्लीज. इसका लास्ट सवाल पूछेंगे उसको रह जाएगा प्रॉब्लम रह जाएगा उसको कुछ सीरियस सवाल एक एक थोड़ा सा सवाल है फड़ा से आप सच सच बताओ फड़ा थोड़ा सा पूछेगा पूरा पूछे थोड़ा ही पूछ रहा हूँ ये आपकी पूरी हैप्पी न्यू ईयर की टीम में आपने सबसे ज्यादा प्यार किसे किया इतना टाइम है मैंने सच सच आई एम रियली सॉरी नाम लोगे तो बता बट रियली फ्रॉम द बॉटम ऑफ माय हार्ट आई लव यू शाहरुख. ओहो थोड़ा सा थोड़ा सा बाकी रखेगा आप अलाउ करें तो थोड़ा पूरा कर दो जी. आपने सबसे सोनू सूद क्या और शाहरुख ने क्या बॉडी दिखाई है मतलब लोग देखने जा रहे हैं. अभिषेक को आपने शर्ट नहीं उतरवाया पैंट उतरवा जिसका जो पार्ट अच्छा है वो इसका जहां जहां टैलेंट है वो दिखाई डायरेक्टर देखा जो खड़े होकर